Begin our class. Once recording starts, right? Okay, so we'll begin new chapter today. Sound. So all of you, join your hands, close your eyes, and chant Omkaram three times. Sairam. Sairam, okay, sir. Sairam. So, just now, anything you want to ask before I start about sound? Okay, let me print my screen then. Adesha, Sairam. Sairam, sir. Sairam. Anna? You can see all of you must be having a science book. Anna? This is your book, Sound. So we all of us may wonder how sound is produced by these musical instruments. Even I am speaking right now. How am I able to produce sound? Anna beta? So it's very interesting chapter. And sound is one of the sign of life also, है ना? Sound जीवन का भी प्रतीक है, नहीं? So first question that comes in our mind, what is sound, right? So sound, you may note down, sound is a form of energy, okay beta? Sound is also a form of energy. Which travels in the form of waves. Wave के form में ये travel करती है. Who will define even what is wave? Before wave, anybody can tell me what is pulse? What is pulse? Okay, how many of you have seen or enjoyed during rainy season when there are puddles and water is filled, or if you are living near river or there is a pond, did you enjoy throwing stones in the pond and having a race that if you throw a stone it will go into water, come out again, go into water again, come out again, go into water again, come out, and you count how many times your stone did this and you have a race? Kitne logon ne lagaya hai aise kya aapne kabhi sir? Maine nahi. Am I audible? ऐसा करते हैं, आपने किया? किसी ने नहीं किया. वो फ्लैट स्टोन जो होता है ना बेटा, उसको हम पानी में फेंकते हैं, फिर पानी में जाता है, पानी सुचल के फिर हवा में आता है, फिर पानी में गिरता है, फिर है ना? चलो ठीक है, चलो नहीं किया तो अभी करना. अच्छा, जब आप पत्थर पानी में गिराते हो तो क्या होता है? रिपल्स आर फॉर्म्ड, ऐसे गोल गोल रिपल्स बनते हैं, है ना? देखा होगा आपने, देखा है? Yes sir. Yes sir, देखा है. Yes sir. हाँ बेटा. तो actually what happens in any medium, whether it is solid, liquid or gas, particularly आप liquid में देखो, gas में देखो, whenever a disturbance is produced in any medium, disturbance, so pulse is the single disturbance produced in the medium, है ना? Single disturbance produced in the medium is called pulse. And when successive such disturbance is produced, it is called wave. है ना बेटा? चलो. Sound is a form of energy which travels in the form of waves. It produces hearing sensation in our ears. Okay, but to produce sound is very important. We have to make vibrations in our body. Unless until anything vibrate, we cannot listen sound. We cannot hear sound. आपके साइकिल की बेल होगी, उसको बजाइए और उस समय उसका गोंग को पकड़ दो तो क्या होती है? रंजन, साइकिल घंटी बजा दो और तुरंत उसको टच कर दो अपने हाथ से तो क्या होती है? साउंड. सर वाइब्रेशन. वाइब्रेशन आप फील भी करते हो और साउंड रुक जाती है. साउंड रुक जाती है और कभी आप
घंटी को ऐसे बजाओ और कभी घंटी के ऊपर हाथ रख के फिर घंटी बजाओ साइकिल की, दोनों के साउंड में फर्क पड़ता है? यस सर पड़ता है, ऐसे बजता है ना सर। सो वाइब्रेशन प्रोड्यूसेस साउंड। ओके अब साउंड प्रोपगेट्स मीन साउंड गोज फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट, बट यू रिमेंबर फॉर दिस अ मीडियम इज रिक्वायर्ड आइदर सॉलिड और लिक्विड और गैस। साउंड कैन नॉट ट्रेवल इन वैक्यूम, राइट? साउंड ऑल्सो गेट्स प्रोपगेटेड इन द फॉर्म ऑफ वेव्स। साउंड इज प्रोड्यूस्ड व्हेन एन ऑब्जेक्ट इज डिस्टर्ब्ड एंड स्टार्ट्स वाइब्रेटिंग। साउंड गेट्स ट्रांसमिटेड थ्रू मैटर, याद रखिएगा, और सब्सटेंस कॉल्ड मीडियम। फॉर प्रोपगेशन ऑफ साउंड वी नीड अ मीडियम। मीडियम मींस एनी मैटर बेटा, दैट इज सॉलिड लिक्विड और गैस, है ना? साउंड देखिए यहाँ पर ये ड्रम, ड्रम को बीट कर रहे हैं तो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। व्हाट इज वाइब्रेटिंग इन दिस केस? सो द मेम्ब्रेन ऑफ द ड्रम। हाँ, द मेम्ब्रेन ऑफ द ड्रम, है ना? व्हेन यू प्ले सितार, गिटार, है ना, एटसेट्रा, देन अगेन यू विल फाइंड हियर समथिंग इज वाइब्रेटिंग। व्हाट इज वाइब्रेटिंग? द स्ट्रिप्स ऑफ द स्ट्रिंग, है ना, स्ट्रिंग। एंड दिस वाइब्रेशन इज नथिंग बट टू एंड फ्रो मोशन। ये वाइब्रेशन जो होता है वो क्या होता है? टू एंड फ्रो मोशन अलोंग द मेन पोजीशन, है ना, व्हिच इज आल्सो कॉल्ड ऑसिलेटरी मोशन, है ना बेटा? अब इसे ट्यूनिंग फोर्क, लैब में हमारे पास ट्यूनिंग फोर्क होता है, ऐसा है मेटल का बना होता है, है ना? इसमें इसको पकड़ के अगर हम इसको एक रबर का पैड होता है उसके ऊपर इसको हिट करते हैं, वन ऑफ द प्रोंग्स, इसको बोलते प्रोंग बोलते हैं। ट्यूनिंग फोर्क का प्रोंग है, दो प्रोंग होते हैं और ये हैंडल है, हैंडल को पकड़ के इस पर हम एक प्रोंग को मारते हैं, देन इट स्टार्ट्स वाइब्रेटिंग एंड इफ यू ब्रिंग इट टू क्लोज टू योर ईयर यू विल हियर साउंड, है ना? साउंड प्रोड्यूस बाय वाइब्रेटिंग प्रोंग ऑफ अ ट्यूनिंग फोर्क। ओके अब जो वेव हम बता रहे थे आपको, वेव, ये वेव जो होता है बेटा दो तरह के होते हैं, मटेरियल वेव, है ना, दो तरह के होते हैं। एक को बोलते हैं ट्रांसवर्स वेव और दूसरे को बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव। ट्रांसवर्स ये आपको एग्जाम में नहीं आएगा, एक्स्ट्रा पढ़ा रहे हैं थोड़ा सा, ठीक है? ट्रांसवर्स और दूसरा क्या बोलते हैं? लॉन्गिट्यूडनल, है ना? आप लोग हर क्लास में और ज्यादा पढ़ोगे इसके बारे में। ये देखिए, ये आप देखिए लॉन्गिट्यूडनल वेव्स में रेयर फ्रैक्शंस में कंप्रेशन होते हैं, तो जब आप ट्यूनिंग फोर्क को आप वाइब्रेट करते हैं और एयर में रखते हैं तो क्या होते हैं? एयर के मॉलिक्यूल्स दूर जाते हैं, फिर एयर के मॉलिक्यूल्स पास आते हैं, फिर दूर जाते हैं। इस तरह से साउंड फ्रॉम वन पॉइंट इट रीचेस टू अनदर पॉइंट, ठीक है बेटा? एनर्जी इज ट्रांसफर्ड, है ना, रेयर फैक्शन कंप्रेशन। लेकिन ट्रांसवर्स वेव्स में क्या होते हैं? द पार्टिकल्स ऑफ द मीडियम, इसमें देखो पैरेलल टू द वेव मोशन, पैरेलल वेव मोशन की वेव इधर जा रहा है, साउंड इधर जा रही है, इधर ही पैरेलल, देखो ये इसका कंप्रेसर रिफ्लेक्शन हो रहा है। लेकिन ट्रांसवर्स वेव में क्या होगा? पार्टिकल ऑफ द मीडियम वाइब्रेट परपेंडिकुलर टू द डायरेक्शन ऑफ मोशन। जब आप पत्थर फेंकते हो पानी में तो रिपल्स उठती हैं, तो वो जो वाइब्रेशन होता है वो परपेंडिकुलर होता है और वो वेव आगे जाता है इस तरह से। तो दो तरह के वेव होते हैं, ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल वेव्स, विच आर मटेरियल वेव्स, राइट? अब हमें ये देखना है, नाउ सी योर साइंस बुक बेटा, ये देखिए, है ना? यस सर। साइंस बुक देखिए लोग अपना अपना, हाँ ये देखिए, साउंड प्रोड्यूस बिकॉज ऑफ वाइब्रेशन। यहाँ देखिए, आप भी घर में कर सकते हैं, कोई भी बर्तन ले लो, है ना, इवन हाथ में पकड़े भी करोगे तो उतनी आवाज अच्छी नहीं आएगी, धागे से कोई बांध के या रस्सी से बांध के लटका दो एंड हिट इट विद सम स्टिक, यू विल सी वाइब्रेटिंग एंड साउंड विल प्रोड्यूस, है ना? सिमिलरली यू कैन टेक अ पीस ऑफ रबर बैंड, रबर बैंड को खींच लो और बीच से प्लग करो जैसे तार की तरह, यू विल हियर साउंड, नहीं? यस सर। ना ऐसे आप घर में कोई प्लेट होगा उसको रख लीजिए टेबल पे, एक चम्मच से उसको हिट कीजिए एंड देन यू विल हियर साउंड, है ना? यस सर। ठीक है, सो साउंड इज प्रोड्यूस बाय वाइब्रेशन। ओके नाउ हाउ आर वी एबल टू स्पीक, ठीक है, हाउ ह्यूमंस मेक साउंड। तो अभी आप मेरे साथ यहाँ पे देखो,
दिख रहा है मेरा फेस दिख रहा है बेटा? यस सर दिख रहा है। हाथ लगा लो आप, यहाँ पे हाथ लगा लो और आप मेरे साथ जो मन में जैसे साउंड चाहो आप करो, मैं तो बोलता हूँ। What do you feel? So vibration. So vibrating. Some vibration here in this region. Very good. In chapter number 10 we have studied what we have here. Larynx, voice box हमारा है, which becomes bigger in the male man during adolescence. तो ये जो voice box है, इसको larynx बोलते हैं, इसको larynx, है ना? हम कैसे बोल पाते हैं? ये larynx में there is a pair of vocal cords है ना? और जब हम बोलते हैं ना, तो lung से air फोर्स करता हुआ उस वोकल कॉर्ड से बाहर निकलता है, एंड वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट प्रोड्यूस ए साउंड, है ना? इसलिए बहुत ज्यादा बहुत जो जो से बात करो तो आप थक जाते हो, क्यों? क्योंकि लंग्स जो हवा को, है ना, वो लंग्स के थ्रू हवा आती है, तो हम थक जाते हैं उसमें, तो मस्कुलर एक्शन बहुत ज्यादा होता है। तो साउंड प्रोड्यूस बाय ह्यूमंस, है ना, इफ यू स्पीक्स लाउडली फॉर अ व्हाइल और सिंग अ सॉन्ग और बज लाइक अ बी, put your hand on your throat, है ना? Then you will feel vibration. Actually, there is a voice box called larynx and there are vocal cords. These vocal cords vibrate to produce sound. Diagram बना लेना बेटा, voice box का diagram ही है ना? ये देखिए pair of vocal cord है, these vibrate, है ना? Similarly, आप paper को cut करके ऐसा बना करके भी फूकोगे ना, तब भी sound produce होगा। आप कोई बॉटल ले लो नैरो माउथ का, पतला मुंह का बॉटल लेकर के, और उसमें, है ना, आप यहाँ पर ऐसे लिप रख के आप बोलोगे, देन अलग अलग साउंड प्रोड्यूस होगी। उस बॉटल में पानी की हाइट अलग अलग करके आप देखना, है ना, साउंड बदलेगा भी आपका, ठीक है? ओके, सो व्हेन द लंग्स फोर्स एयर थ्रू द स्लिट द वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट producing sound. Muscles attached to the vocal cords can make the cords tight or loose. When the vocal cords are tight and thin, the type of quality of voice is different. एक और activity कर सकते हो आप क्या करें, balloon ले लो, balloon को फुला लो, फुलाने के बाद उसकी mouth के ऊपर mouth को थोड़ा सा पकड़ के, है ना, थोड़ा सा खोलो और आवाज देखो sound produce करते हुए आवाज निकलेगी, थोड़ा सा ऐसे कर देना, बढ़ा देना, फिर sound की quality देखो, कम करना, बढ़ाना, उसको स्ट्रेच करना माउथ को, करो, देखोगे आज? यस सर, करिएगा बेटा, है ना? एक्चुअली जो वोकल कॉर्ड्स होते हैं, ये वोकल कॉर्ड्स मेल और फीमेल थोड़ा अलग होते हैं बेटा। इन मेन दे आर अबाउट 20 मिलीलीटर लॉन्ग होते हैं, इन वीमेन दीज आर अबाउट 5 मिलीमीटर शॉर्टर, छोटे होते हैं। चिल्ड्रन हैव वेरी शॉर्ट वोकल कॉर्ड्स, इसीलिए तीनों की आवाज अलग अलग होती है, हालांकि विमेन और चिल्ड्रन की आवाज ऑलमोस्ट सेम होती है, हाई पिच साउंड होती है, आगे पढ़ेंगे पिच क्या होता है ना? और मेल की आवाज, मेन की आवाज लाउड होती है ना, उसकी एम्पलीट्यूड ज्यादा होती है, और फीमेल वॉइस या चिल्ड्रन, मेल हो या फीमेल चाइल्ड हो, डजंट मैटर, चिल्ड्रन बोल रहा हूँ, वो मेल चाइल्ड हो फीमेल चाइल्ड हो, उसकी हाई फ्रिक्वेंसी साउंड होती है, ठीक है? ये देखिए ऐसा बना सकते हो आप भी, ये फिगर नंबर 13.9 वर्किंग ऑफ वोकल कॉर्ड्स यू कैन एक्सप्लेन, है ना? दो पत्तों को भी चिपका के दोनों के बीच में आवाज एयर ब्लो करो, आपको आवाज आएगी, है ना? अब जैसा मैंने कहा, साउंड नीड्स अ मीडियम फॉर इट्स प्रोपगेशन। साउंड वैक्यूम में ट्रेवल नहीं कर सकता, आप घर में भी एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। आप क्या करो, देखो मैं डायग्राम दिखा रहा हूँ आपको करके, है ना, आप चाहो तो ऐसा कर सकते हो, ये कैनवस में आते हैं हम, ध्यान से देखना, आपको दो लोगों की जरूरत पड़ेगी इसमें। कैन यू हियर मी बेटा? यस सर, यस सर। कोई ऐसा माउथ का बॉटल ले लेना जिसके अंदर तुम्हारा मोबाइल फोन अंदर चला जाए, है ना, और इसके ढक्कन, ढक्कन जो होगा, ढक्कन में क्या करना, एक होल करके अपना पेन का जो है थोड़ा सा काट के, जो पेन यूज हो गया हो उसको चिपका दो इसमें, फेविस्टिक फेविक्विक से जैसे मानो चिपका दो, और इसमें एक रबर की ट्यूब, है ना, रबर की ट्यूब ऐसे करके पहना दो, इस तरह से एक लंबी ट्यूब बन जाएगी, ठीक है? अब इस कैप को इसमें लगा सकते हो यहाँ पर, ठीक है? तो ये वाला कैप को हम यहाँ लगा लेते हैं इसमें,
ठीक है, बोतल में। अब क्या करो, आप बोतल में एक मोबाइल रख दो, मोबाइल वर्किंग होना चाहिए, ठीक है। इसका अभी ट्यूब का माउथ खुला रहने दो, और आप बाहर से किसी को बोलो आप रिंग दो इसमें, है ना, फोन करने के लिए बोलो, तो आप देखोगे कि आपको आवाज साफ साफ सुनाई पड़ रही है बाहर। अब क्या करो, आप उसको रिंग देने के लिए कहो, और आप यहाँ मुंह में इस रबर ट्यूब को मुंह में ले लो और सक एयर, जोर से सक एयर करो, एयर को बाहर निकालो बॉटल के, है ना, और बाहर निकालो तो मोड़ दो या बंद कर लो ट्यूब का माउथ। अब देखो कितनी आवाज आ रही है इसकी, आप देखोगे बिल्कुल आवाज नहीं आएगी, या बहुत धीमी से आवाज आएगी। सो व्हाट हैपेंड व्हेन एयर वाज देयर थ्रू एयर साउंड वाज कमिंग, है ना बेटा। सो एयर साउंड नीड्स मीडियम फॉर इट्स प्रोपगेशन, है ना। ये एक्टिविटी करके देखना, आप यू विल एंजॉय दिस एक्टिविटी, है ना। दूसरी एक्टिविटी भी आप कर सकते हैं, है ना, ये साउंड के लिए, ठीक है। अब जब साउंड प्रोड्यूस हो रही है, सो एवरी साउंड इज नथिंग बट वाइब्रेशन, एंड वाइब्रेशन इज ऑसिलेशन, ठीक है। तो सबने सेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा, याद है ना, व्हेन सिंपल पेंडुलम, दिस अरेंजमेंट इज सिंपल, है ना, देन वी टेक इट इन वन डायरेक्शन एंड मूव इट, है ना, यहाँ तक आ जाती है ये, फिर छोड़ते हैं तो यहाँ आती, फिर यहाँ जाती है, है ना, देन, है ना, मान लो ये पोजीशन ए है, या ओ मान लो इसको, इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, सो दिस, है ना, इफ यू हैव रेज्ड अप टू ए एंड रिलीज्ड इट, इट विल गो टू बी, कम बैक टू ए, देन इट इज कंप्लीट वन वाइब्रेशन, है ना बेटा। तो यहाँ पर हम बोलेंगे वन ऑसिलेशन और वन वाइब्रेशन, एक ही बात है, ठीक है। तो एवरी वाइब्रेशन इट हैज इट्स फ्रीक्वेंसी, ओके, एंड टाइम पीरियड ऑल्सो। सो फ्रीक्वेंसी कैसे निकालेंगे, फ्रीक्वेंसी हाउ डू डिफाइन इट, नंबर ऑफ वाइब्रेशन इन वन सेकेंड इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी ऑफ द साउंड प्रोड्यूसिंग, याद हुआ, नंबर ऑफ वाइब्रेशन इन वन सेकेंड और पर सेकेंड यू कैन से, एंड एस आई यूनिट ऑफ फ्रीक्वेंसी इज हर्ट्ज, सर हेनरिक हर्ट्ज समान में रखा गया, कैपिटल एक्स स्मॉल जेड, हर्ट्ज पढ़ते हैं, एच ई आर टी जेड, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी का डिफाइन फॉर्मूला क्या होगा, नंबर ऑफ वाइब्रेशन इन वन सेकेंड, सो टोटल नंबर ऑफ वाइब्रेशन क्या लिखोगे, टोटल नंबर ऑफ वाइब्रेशन डिवाइडेड बाय टाइम टेकन इन सेकेंड, याद रखना टाइम टेकन इन सेकेंड, ठीक है, टाइम सेकेंड में होना चाहिए, जरूरी है। सो इन दिस वे यू विल गेट फ्रीक्वेंसी। अब मान लो अ साउंड इज प्रोड्यूस्ड बाय अ सोर्स सच दैट इट कंप्लीट्स 200 वाइब्रेशंस इन 200 वाइब्रेशंस इन 5 सेकेंड, व्हाट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ द साउंड, 40 कोई भी मेजरिंग अगर कर रहे हैं बेटा विदाउट यूनिट इट इज यूजलेस, मीनिंगलेस हो जाता है वो। अब मैं तुमसे तुम्हारे पास जाऊँ कर्ज मांगने के लिए, बेटा मुझे पैसे की जरूरत है दे दो मुझे, अब बोले हाँ सर ले लो दो, 10,000, 10 क्या दोगे, 10 पैसे दे रहे हो, 10 रुपये दे रहे हो, क्या दे रहे हो मुझे, है ना बेटा। तो ध्यान रखो साइंस में विदाउट यूनिट जो आप एक्सप्रेस करते हैं ना तो 0 मार्क्स मिलते हैं, वो वाले कैलकुलेशन सही है सब पूरा हो, 40 हर्ट्ज, है ना बेटा। इसको हम 1000 हर्ट्ज को बोलते हैं, 1 किलो हर्ट्ज बोलते हैं, ठीक है, 1 किलो हर्ट्ज, हाउ मेनी हर्ट्ज, 1000 हर्ट्ज को बोलेंगे 1 किलो हर्ट्ज। इस तरह से आप मेगा हर्ट्ज गीगा हर्ट्ज भी टर्म यूज कर सकते हो, है ना, किलो हर्ट्ज
तो एक कैलकुलेशन कर लोगे, न्यूमेरिकल कर लोगे, कोई दिक्कत होगी बताओ फ्रीक्वेंसी निकालने में? नो सर। और अगर फ्रीक्वेंसी दिया हुआ, मान लो फ्रीक्वेंसी ऑफ अ साउंड प्रोड्यूस्ड इज 100 हर्ट्ज, व्हाट डज दिस मीन? एक साउंड है बेटा, उसकी फ्रीक्वेंसी 100 हर्ट्ज है, इसका क्या मतलब हुआ? इन वन सेकेंड हाउ मेनी वाइब्रेशन आर प्रोड्यूस्ड? अभी डिफाइन क्या लिखा था फ्रीक्वेंसी का? नंबर ऑफ, हाँ 100 टाइम्स है ना बेटा, इट मीन्स द सोर्स इज वाइब्रेटिंग 100 टाइम्स इन वन सेकेंड। ठीक है, फ्रीक्वेंसी अगर 100 हर्ट्ज है, इसका मतलब एक सेकेंड में जो सोर्स जो वाइब्रेट कर रहा है वो कितनी बार वाइब्रेट कर रहा है? 100 टाइम वाइब्रेट कर रहा है। आया समझ में फ्रीक्वेंसी? कोई डाउट है? नो सर। और जरूरत नहीं पड़ेगी, टाइम पीरियड बोलते हैं, टाइम पीरियड भी बोलते हैं, टाइम पीरियड, टाइम टेकन टू कंप्लीट वन वाइब्रेशन इज कॉल्ड टाइम पीरियड, है ना? टाइम टेकन टू कंप्लीट वन वाइब्रेशन और वन ऑसिलेशन इज कॉल्ड टाइम पीरियड। टाइम पीरियड निकालने के लिए क्या करते हैं? टाइम टेकन इन सेकेंड डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ वाइब्रेशंस। ओके, टाइम टेकन इन सेकेंड डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ वाइब्रेशंस, तो टाइम पीरियड निकलता है। इसका एस आई यूनिट है सेकेंड, ठीक है, और दोनों में रिलेशनशिप है। टाइम पीरियड इज इनवर्स ऑफ फ्रीक्वेंसी एंड फ्रीक्वेंसी इज इनवर्स ऑफ टाइम पीरियड। ठीक है बेटा? यस सर। चल लेट अस गो अहेड, है ना? आपने ये देख लिया, सो व्हेनेवर साउंड इज प्रोड्यूस्ड इट विल हैव इट्स फ्रीक्वेंसी, है ना बेटा? वाइब्रेशन होगा, एक सेकंड में कितना वाइब्रेट कर रहा है उसकी फ्रीक्वेंसी निकलेगी आपको। इसमें न्यूमेरिकल कर सकते हो आप? यस सर कर लेंगे। कर लोगे ना, बहुत आसान है न्यूमेरिकल बेटा इसमें, है ना? बहुत सिंपल सिंपल न्यूमेरिकल्स होते हैं इसके ऊपर, बस याद कर लो, फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू नंबर ऑफ वाइब्रेशंस डिवाइडेड बाय टाइम टेकन इन सेकंड, बस ध्यान रखना टाइम का, ठीक है? सो 1 हर्ट्ज, हाउ विल डिफाइन 1 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी? डिफाइन करो कोई, कितना कितना वाइब्रेशन होगा एक सेकंड में? 1 हर्ट्ज होगा कितना? 1 वाइब्रेशन इन 1 सेकंड, इट इज 1 हर्ट्ज। तो अगर हम बोले कि 1 मिनट में कितना वाइब्रेशन होगा? सर 60, वेरी गुड, है ना? तो अगर एमसीक्यू आएगा, ध्यान से पढ़ना ऑप्शंस को, ठीक है? एमसीक्यू में ऑप्शंस को ध्यान से पढ़ना, ठीक है? पढ़ के आंसर दोगे तो गलत नहीं होगी बेटा। चलिए नाउ द क्वेश्चन कम्स, ये देखिए, साउंड कैन ट्रेवल थ्रू सॉलिड ऑल्सो, थ्रू लिक्विड ऑल्सो एंड थ्रू गैस ऑल्सो। अब आप ऐसे स्केल लंबा होगा घर में, लकड़ी वाली या मेटल वाली होगी आपके पास, तो आप एक फ्रेंड बोलो, एक फ्रेंड सुनने की कोशिश करो, उसके थ्रू आप आवाज सुनाई पड़ेगी। टेबल है ना, टेबल बैठा ना, टेबल पे कान लगा दो और स्क्रैच करो, अब देखो कितनी आवाज आ रही है। अब कान को उठा दो ऊपर, फिर स्क्रैच करो, कितनी आवाज आ रही है करके देखो। जो लोग टेबल पर बैठ के काम कर रहे हैं अभी, है टेबल तुम्हारे पास, किसी के पास? यस सर। हाँ यस सर। टेबल पे कान लगा दो, बिल्कुल चिपका दो कान टेबल में, फिर स्क्रैच करो टेबल को, और एक बार कान से कान को टेबल से ऊपर उठा लो, फिर स्क्रैच करो, किस बार साउंड ज्यादा जाती है? तेज जाती है सर, जो कान ऐसे पास में रखते हैं, जब आप टच रहता है, है ना, यानी सॉलिड थ्रू जा रहा था, जब ऊपर से हवा से जा रही है साउंड, एयर के थ्रू आ रही है, है ना? तो साउंड की स्पीड मैक्सिमम होती है किसमें, जल्दी बोलो? सॉलिड, सॉलिड में, उससे कम लिक्विड में, और सबसे कम गैस में। गैस में,
ठीक है, आप सबने टॉय फोन बनाया होगा ऐसे करके, दो मैच बॉक्स लेकर के, है ना? यस सर, यस सर, बना के एंजॉय कर सकते हो आप लोग, है ना बेटा, है ना? अच्छा, ऐसे आप लोग पूजा घंटी होगी घर में, ठीक है, और आप एक बाल्टी में पानी भर के, पर ध्यान रखना कान में पानी ना जाए, अच्छे से करना बेटा, बस हल्का सा टच करना पानी के पास और उसके अंदर घंटी बजाओ, पानी के अंदर ले जा करके, एंड ट्राई टू हियर द साउंड, है ना? यस सर। आप देखिए हाउ डू वी हियर साउंड, उसके लिए एक छोटा एक्टिविटी कर सकते हो आप, एक बलून को स्ट्रेच करके एक डिब्बे में लगा दो, डिब्बे के नीचे होल कर दो, काट दो नहीं तो, उसके ऊपर कुछ सरसों के दाने डाल दो और यहाँ बोलने की कोशिश करो, आप देखोगे मस्टर्ड सीड्स आर वाइब्रेटिंग, है ना? तो इसी तरह से हाउ डू वी हियर साउंड, हमारा ईयर की बनावट कुछ इस तरह से है बेटा, ये है आउटर ईयर, ये मिडिल ईयर, ये इनर ईयर है, तो आउटर ईयर से फनल शेप में होता है, फनल शेप से क्या होता है कि ये वाइब्रेशंस आर कलेक्टेड, कलेक्ट करने में हेल्प करती है, एंड देन वाइब्रेशंस गोज थ्रू द दिस ईयर कैनाल एंड इट गोज टू मिडिल ईयर वेयर देयर इज अ थिन मेम्ब्रेन इज कॉल्ड ईयर ड्रम, यहाँ पर क्या है ईयर ड्रम है, तो ईयर ड्रम स्टार्ट्स वाइब्रेटिंग विद द सेम फ्रीक्वेंसी, ठीक है बेटा, और ईयर ड्रम वाइब्रेट करती है, देन क्लोज द ईयर ड्रम देयर आर थ्री सॉफ्ट बोन्स, डू यू नो द नेम ऑफ दिस बोन्स, स्टरप इसमें है, है ना, स्टेप्स, हाँ फिर से बोलो, anvil, stirrup and hammer, very good, anvil, hammer and stirrup, and stirrup को ही बोलते हैं हम लोग, steps जो सबसे छोटी बोन है हमारे कान में, पूरे ह्यूमन बॉडी की स्मॉलेस्ट बोन कहाँ पर होती है, ईयर के अंदर है, ईयर बोन है, इसको स्टेप्स बोलते हैं, है ना बेटा, so these three soft small bones start also vibrating and then it send the signal to the cochlea, है ना बेटा, cochlea है ये, cochlea intensify the vibrations and through cochlea these converts into electric signals, ठीक है, and these electric signals are sent to the brain and the brain explains what type of sound it was, ठीक है बेटा, so how do we hear sound, when the sound enters into our ear canal then what happens, the ear drum which is just like a stretch rubber band, sound vibrations make the ear drum vibrate, okay, the ear drum sends the vibration to the inner ear and from there it goes to the brain, that is how we hear, lekin in iske beech mein jo structure explain nahi kiya hai but you can understand, any doubt, you can draw the diagram and explain up to this only, okay beta, if you know the complete which I explained you can write down the complete one also, any doubt tell me, bolo beta how do we hear sound, we hear sound with the help of our ear, right, ear ka kaise dekhe kya ye outer ear ko pinna bolte hain, pinna outer ear, it helps to collect the vibration, then the vibration goes into the ear canal, ye ear canal hai, and at the end of the ear canal that is in the middle ear there is a ear drum, hai na, it is thin membrane, this ear drum vibrates with the same frequency of the sound and then the signal goes to the close to the ear drum, there are three soft bones, these bones also starts vibrating, then the signal goes to the cochlea, cochlea through from cochlea it converts into electric signals which goes to the brain and the brain explains exact sound, hai na, produced, heard, okay, just now explained you the number of oscillations or vibrations per second is called the frequency of oscillations or frequency sound, it is expressed in hertz, a frequency of 1 hertz is 1 oscillation per second, that is in 1 second, if an object oscillates 20 times in 1 second bolo what will be the frequency, bolo beta kya hogi frequency yahan par, 20 times in 1 second so frequency will be adesa, yes sir, so 20 hertz, ha 20 hertz, है ना, 20 हर्ट्ज हो जाएगा फ्रीक्वेंसी यहाँ पर,
कोई डाउट है इसमें? नो सर, नो सर, है ना बेटा? सिंपल न्यूमेरिकल्स कैन बी आस्क्ड ऑन दिस, है ना? ओके, नाउ व्हेन आते हैं इसमें आपका काम, हाँ ये देखना बेटा, नया पेज लेते हैं, ध्यान से देखना। व्हेन अ वाइब्रेशन टेक्स प्लेस देन यू ऑल नो, है ना बेटा, इसकी एक मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ द वाइब्रेटिंग बॉडी और ऑसिलेटिंग बॉडी फ्रॉम इट्स मीन पोजीशन, व्हाट डू वी कॉल दिस? मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ द वाइब्रेटिंग बॉडी फ्रॉम इट्स मीन पोजीशन इज कॉल्ड, याद आ रहा है? नहीं आ रहा। एम्पलीट्यूड, बोलो भाई, कोई तो बोलो। सो द हाईएस्ट एक्सटेंट एंड एम्पलीट्यूड, है ना? इक्विलिब्रियम, इसको नापते हैं मीटर में बेटा, है ना? ऐसा ही मीटर में होता है, डिस्प्लेसमेंट है ये, राइट? तो जब भी आप मानो ढोलक बजा रहे हो तो क्या होगा, मेम्ब्रेन इट विल गो अप, फिर मीन पोजीशन में, फिर डाउन जाएगा, फिर मीन पे आएगा, फिर अप जाएगा, फिर मीन पे जाएगा, फिर डाउन जाएगा, मीन पे जाएगा, अप जाएगा, ऐसे टू एंड फ्रो। व्हाट इज वाइब्रेशन, व्हाट इज ऑसिलेशन? टू एंड फ्रो मूवमेंट ऑफ अ बॉडी अलोंग इट्स मीन पोजीशन इज कॉल्ड वाइब्रेशन, और बैक एंड फोर्थ, बैक एंड फोर्थ, बैक एंड फोर्थ, बैक एंड फोर्थ, बैक एंड फोर्थ। आप एक स्केल को ले, स्केल ले लो हाथ में, इसको टेबल पर रख दो, थोड़ा सा बाहर निकाल के, और इसको हल्का दबा के छोड़ दो। व्हाट डू यू फील? द स्केल स्टार्ट्स वाइब्रेटिंग, और आपको साउंड भी सुनाई पड़ेगी थोड़ी थोड़ी, है ना बेटा? तो कोई भी साउंड प्रोड्यूस हो रही है उसका अपना एम्पलीट्यूड होगा बेटा, और फिर उसकी फ्रीक्वेंसी होगी। कोई दिक्कत है इसमें? बोलो, बोलो भाई। और ऑफ कोर्स टाइम पीरियड होगा उसका अपना, है ना? कोई डाउट है? एम्पलीट्यूड, फ्रीक्वेंसी, टाइम पीरियड। व्हाट इज एम्पलीट्यूड? द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ द वाइब्रेटिंग बॉडी फ्रॉम इट्स मीन पोजिशन इज कॉल्ड एम्पलीट्यूड। फ्रीक्वेंसी, नंबर ऑफ वाइब्रेशंस प्रोड्यूस इन वन सेकेंड इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी। टाइम पीरियड, टाइम टेकन टू कंप्लीट वन ऑसिलेशन और वन वाइब्रेशन इज कॉल्ड टाइम पीरियड। ओके बेटा, सो नाउ क्वालिटी ऑफ साउंड जो भी होती है दैट डिपेंड्स ऑन एम्पलीट्यूड एंड फ्रीक्वेंसी। ओके, राइट? लाउडनेस ऑफ द साउंड डिपेंड्स ऑन एम्पलीट्यूड, लिख लो। लाउडनेस ऑफ साउंड डिपेंड्स ऑन एम्पलीट्यूड, एंड श्रिलनेस ऑफ साउंड, कितना पतला साउंड है। देखो कोई बच्चा तुम्हारे पास आके चिल्ला दे, hey, बंद करो, तुम कान बंद कर लेते, बंद करते हो ना, कहते वो मेरा कान को फाड़ देगा, वो हाई फ्रिक्वेंसी साउंड होती है बेटा, है ना? कोई विसिल बजाए तुम्हारे कान के पास आके जोर से, आप क्या करते हो, तुरंत कान को बंद करते हो, हाई फ्रिक्वेंसी साउंड है, श्रिल साउंड बोलते हैं, पिच बोलते हैं उसको, पिच। पिच ऑफ द साउंड डिपेंड्स ऑन एम्पलीट्यूड, लाउडनेस ऑफ साउंड डिपेंड्स ऑन एम्पलीट्यूड। ओके बेटा, लाउडनेस ऑफ अ साउंड इज प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द एम्पलीट्यूड ऑफ द वाइब्रेशन, और स्क्वायर पर डिपेंड करता है ना? लाउडनेस इज एक्सप्रेस इन डेसिबल, लिख लो, स्मॉल डी कैपिटल बी लिखना। लाउडनेस को एक्सप्रेस करते हैं डेसिबल। देखो एक आइडिया साउंड है, देखो टेबल दिया, नॉर्मल ब्रीथिंग हम करते हैं ना, तो हमारी 10 डेसिबल की उसकी जो लाउडनेस होती है, सॉफ्ट विस्पर 5 मीटर दूर रख के हम सिर्फ उसको सुनाते हैं, थर्टी डेसिबल होता है। नॉर्मल कन्वर्सेशन, बैठ कर पापा मम्मी बात कर रहे हैं, भैया दीदी बात कर रही है, आप दोनों कोई बैठ के बात, नॉर्मल कन्वर्सेशन, कोई मतलब ऑल आर इन रेस्ट पोजीशन, बढ़िया से शांति में, 60 डेसिबल। बिजी ट्रैफिक है 70 डेसिबल, एवरेज फैक्ट्री 80 डेसिबल, और 80 डेसिबल इन अबव इज बिकम्स पेनफुल, है ना? इसलिए हमें बहुत लाउड साउंड में परमानेंट नहीं रहना चाहिए। हाँ, थोड़ी देर के लिए म्यूजिक सुना, एंजॉय किया, दैट इज ऑल, लेकिन हम उसी में रात दिन रह रहे हैं, दैट विल, दैट इज कॉल्ड नॉइज। आगे हम पढ़ेंगे नॉइज के बारे में, ठीक है बेटा? सो नोट डाउन, द लाउडनेस ऑफ साउंड डिपेंड्स ऑन इट्स एम्पलीट्यूड। ओके, व्हेन द एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन इज लार्ज द साउंड प्रोड्यूस इज लाउड, व्हेन द एम्पलीट्यूड इज स्मॉल द साउंड प्रोड्यूस इज feeble, that is feeble means weak,
धीमा साउंड होगा, ये स्पेलिंग होता ना, ये डबल ए नहीं होता ना, वीक मतलब कमजोर है ना, फेबल एनी डाउट, जल्दी बोलो ठीक है बेटा। नाउ अनदर क्वालिटी साउंड कंपेयर अ बेबी विद दैट ऑफ एन एडल्ट, आपको बेबी का आवाज काफी पतला रहेगा, सो व्हाट इज इट इज कॉल्ड पिच, नोट डाउन, द फ्रीक्वेंसी ऑफ डिटरमाइंस द श्रिलनेस और पिच ऑफ द साउंड, पिच ऑफ द साउंड डिपेंड्स ऑन फ्रीक्वेंसी, पिच इज ऑल्सो कॉल्ड श्रिलनेस, इफ द फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन इज हायर वी से दैट द साउंड इज श्रिल और ऑफ हायर पिच, इफ द फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन इज लोअर वी से दैट द साउंड हैज अ लोअर पिच, ओके। जब ड्रम को वाइब्रेट करते हो तो आप देखो इसकी एम्पलीट्यूड ज्यादा होगी, साउंड जोरदार आएगा, तो देखो ये है क्या है, लाउड साउंड का है मतलब लो पिच साउंड हो गया, इसकी पिच लो होती है, लाउडनेस ज्यादा होती है, यानी एम्पलीट्यूड हाई होता है, फ्रीक्वेंसी लो होती है, ये डायग्राम याद रखना बेटा, ये कौन सा साउंड का है बताओ, हाई पिच की लो पिच, लो पिच, लो पिच, और ये बच्चा ने तो बिल्कुल बजा रहा है, अब देखो कितना बार वाइब्रेट कर गया, देख रहे ना नंबर ऑफ वाइब्रेशंस कितना हो गया, कितनी ज्यादा हो गई, ये हाई पिच साउंड हो गया है ना बेटा, ये हाई पिच साउंड हो गया, इसकी लाउडनेस ज्यादा नहीं होगी मगर पिच ज्यादा होगी, ऐसा लगे कान का फाड़ निकल गया हमारे, ठीक है। सो फ्रीक्वेंसी डिटरमाइंस द पिच ऑफ द साउंड, ठीक है। सो फार एनी डिफिकल्टी टेल मी, नाउ व्हेन वी हियर द साउंड, व्हेन वी हियर साउंड बेटा, कई बार वाइब्रेशन तो होती है लेकिन साउंड सुनाई नहीं पड़ती है, लेकिन हमारे जो ह्यूमन ईयर है इसकी एक ऑडिबिलिटी लिमिट है साउंड सुनने की, और वो है क्या है बताएगा, कौन बताएगा, 20 hertz to 20,000 hertz, ह्यूमन ईयर कैन हियर द साउंड फ्रॉम 20 hertz to 20,000 hertz, इसको हम 20 kilohertz बोल सकते हैं, बोल सकते हैं, yes, जल्दी sir. बोलो, डाउट नहीं किसी को ना, ठीक है बेटा, दिस इज कॉल्ड ऑडिबिलिटी लिमिट, इट इज कॉल्ड ऑडिबिलिटी लिमिट है ये, साउंड हैविंग फ्रीक्वेंसी लेस देन 20 hertz वी कैनॉट हियर इट, इट इज लेस देन 20 hertz हम नहीं सुन सकते, इट इज कॉल्ड इंफ्रासोनिक साउंड, क्या बोलते हैं इसको, इंफ्रासोनिक साउंड बोलते हैं, ठीक है, इंफ्रासोनिक साउंड ऑल्सो हैविंग फ्रीक्वेंसी मोर देन 20,000 hertz ऑल्सो वी कैन नॉट हियर, दैट इज कॉल्ड अल्ट्रासोनिक साउंड और सिंपली अल्ट्रासाउंड बोलते हैं बेटा, ठीक है। तो देखिए ऑडिबल एंड इनऑडिबल साउंड, द फैक्ट इज दैट साउंड्स ऑफ फ्रीक्वेंसीज लेस देन अबाउट 20 वाइब्रेशंस पर सेकंड, मतलब 20 हर्ट्ज, देखो न्यूमेरिकल तो आप चुटकियों में कर लोगे पूरा है ना, पिछले साल के क्वेश्चंस निकाल के देखना, यस सर, बेटा उसमें न्यूमेरिकल्स होंगे, अगर नहीं होता है तो मुझे बताना, मैं सॉल्व कर दिखाऊंगा क्लास में, अगले क्लास में, ठीक है, देखना, कैनॉट बी डिटेक्टेड बाई द ह्यूमन ईयर, such sounds are called inaudible, on the higher side sounds of frequencies higher than 20,000 vibrations per second is 20,000 hertz or 20 kilohertz are also not audible, thus for human ear the range of audible frequency is 20 to 20,000 hertz, theek hai beta, roughly idea hai ye, this is called audibility limit bolte hain, hai na, and sound having frequency less than 20 hertz is called infrasonic sound, sound having frequency more than 20,000 hertz is called ultrasonic sound or ultrasound. अच्छा ये बताना अभी 12 बजे क्लास था नहीं किसी का? नो सर। हाँ चलो ठीक है। नो सर नहीं है। ठीक है बेटा? अब देखिए कुछ एनिमल्स होते हैं ना बेटा, they can hear ultrasonic sound. अब डॉग्स को ट्रेन करते हैं, डॉग्स कैन हियर अल्ट्रासाउंड, तो पुलिस के पास विसिल होती है, वो विसिल जब बजाते हैं ना, सो इट इज हाई फ्रीक्वेंसी साउंड विसिल होती है,
अल्ट्रासोनिक साउंड प्रोड्यूस करती है और कुत्ते सुन लेते हैं उसको और कुत्तों को इंस्ट्रक्शन देते हैं पुलिस वाले उससे, और चोर को समझ में नहीं आता और कुत्ते उनको पकड़ लेते हैं। समझ रहे हो? हैं? यस सर। हाँ जी, इसी तरह से हमारे पास एक इक्विपमेंट है, आपने जानते सोनोग्राफी नाम सुना होगा, अल्ट्रासाउंड नाम सुना कराते हैं, जैसे बोन्स की तो हमारी एक्सरे से हो जाएगी, लेकिन जहाँ मसल्स है मसल्स एक्सरे आएगी नहीं, शेडो बनेगा नहीं, तो मसल्स को स्टडी करने के लिए अब पेट में कोई प्रॉब्लम है कैसे पता चलेगा, तो क्या करते हैं अल्ट्रासाउंड कराते हैं, है ना बेटा। द अल्ट्रासाउंड इक्विपमेंट फैमिलियर टू अस फॉर इन्वेस्टिगेटिंग एंड ट्रैकिंग मेनी मेडिकल प्रॉब्लम्स वर्क्स एट फ्रीक्वेंसी हायर देन दैट इज अल्ट्रासाउंड का यूज करते हैं बेटा, पूरा फीटस की कंप्लीट स्टडी हो जाती है उसके थ्रू, और इसका एक दुरुपयोग भी है, फीटस का स्टडी करके मालूम चल जाता है कि जो बच्चा बॉर्न होने वाला है वो फीमेल है कि मेल, क्योंकि फीटस के समय सारे ऑर्गन्स डेवलप हो जाते हैं, याद है? यस सर। है ना, तो देख लेते हैं, है ना, पेनिस की वजाइना है और उससे वो जान जाते हैं, और पता ही बेटा हमारे समाज की थोड़ी सी कुरीतियां हैं जिसको कि आप हम सब जान चुके हैं, हम सब जागरूक हैं, तो हम सब इसका विरोध कर सकते हैं, ऐसे पनिशेबल ऑफेंस है, कोई डॉक्टर अगर बता देगा किसी को भी स्टडी करके अल्ट्रासाउंड से कि फीमेल चाइल्ड मेल चाइल्ड है तो जेल जाएगा, कभी दिखा होगा आपने अल्ट्रासाउंड जहाँ होता है ना बाहर लिखा रहता है बोर्ड पे, एक पोस्टर चिपका रहता है, देखा है आप लोगों ने, है ना। चलिए अब इसी में, हाँ बेटा बोलो सर, विच पार्ट ऑफ आवर बॉडी वाइब्रेट व्हेन वी स्पीक? वॉइस बॉक्स, वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट, वोकल कॉर्ड्स इन इनसाइड आवर लैरिंग्स और वॉइस बॉक्स, सो वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट विच इज इनसाइड द लैरिंग्स व्हेन वी स्पीक, ठीक है। ये देखिए बुक, देखिए यहाँ देखिए, ये वोकल कॉर्ड्स है ना, वॉइस बॉक्स है ना, टू वोकल कॉर्ड्स आर स्ट्रेच्ड अक्रॉस द वॉइस बॉक्स और लैरिंग्स इन सच अ वे दैट देयर इज अ वेरी नैरो स्लिट बिटवीन देम, व्हेन द लंग्स फोर्स एयर थ्रू द स्लिट द वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट, द वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट, द वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट प्रोड्यूसिंग साउंड, ठीक है। लंग्स से हवा फोर्स करके हम वोकल कॉर्ड्स के थ्रू बाहर निकलती है, वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट एंड साउंड इज प्रोड्यूस्ड, ठीक है बेटा। क्वालिटी ऑफ साउंड दो पर डिपेंड करेगी, फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड पे, लार्ज एम्पलीट्यूड मीन्स विच साउंड, लाउड और फीबल साउंड, कोई बोलो एक लाउड साउंड, हाँ ठीक है। हाई फ्रीक्वेंसी साउंड मीन्स हाई पिच साउंड, लो पिच साउंड, फ्रीक्वेंसी जितना ज्यादा रहेगा उतनी ज्यादा पिच होगी साउंड की बेटा, है ना, ठीक है। सो वी कैन डिफरेंशिएट साउंड ऑन द बेसिस ऑफ एम्पलीट्यूड्स एंड फ्रीक्वेंसीज, ओके। नाउ है तो सारे साउंड है, लेकिन सम साउंड्स आर कॉल्ड म्यूजिक और कुछ नॉइज आती है, सो म्यूजिक इज मेलोडियस साउंड, देन साउंड इज प्रोड्यूस रिदमिकली, ठीक है बेटा, रिदमिकली, रिदमिक साउंड इज कॉल्ड म्यूजिक, इट इज सूदिंग टू आवर ईयर, वी कैन एंजॉय इट इज, है ना। बट व्हेन इररेगुलर एंड विदाउट रिदम दैट इज कॉल्ड नॉइज, ठीक है। आपको कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा हो बगल में, अब मशीनें चल रही हो, अब क्या करते हो, कान बंद करते हो, यस सर, है ना, दैट इज नॉइज हो गया, लेकिन है तो साउंड ही होगी भाई, है कि नहीं बेटा, वो तो साउंड ही है ना, लेकिन हमारे कान को हमें खुद पसंद नहीं आ रही, क्योंकि वो क्या है, इररेगुलर वाइब्रेशन है, वो वाइब्रेशन कंट्रोल वे में नहीं है, लेकिन भाई आप एक पियानो बजाओ, सितार बजाओ, तो दैट वाइब्रेशन इज कंट्रोल्ड वाइब्रेशन है, रेगुलर एंड रिदमिक वाइब्रेशन है, दैट इज प्लेजेंट टू आवर ईयर एंड वी कैन कॉल इट म्यूजिक, सो कैन यू डिफरेंशिएट बिटवीन म्यूजिक एंड नॉइज, है ना, यस गुड। म्यूजिकल साउंड्स, साउंड प्रोड्यूस्ड बाय अ हारमोनियम इज म्यूजिकल साउंड, द स्ट्रिंग ऑफ अ सितार आल्सो म्यूजिकल साउंड,
बट इफ अ म्यूजिकल साउंड बिकम्स टू लाउड, अब म्यूजिकल साउंड हारमोनियम लेकर एक की को ऐसा दबाओ, अब वो क्या कहोगे, म्यूजिक कहोगे नॉइज कहोगे उसको, फिर नॉइज हो जाएगा बेटा, है ना। अब नॉइज, टू मच नॉइज कॉजेज नॉइज पोल्यूशन, नाम सुना होगा आपने नॉइज पोल्यूशन, है ना। यस सर, इट इज वेरी पेनफुल बेटा, कभी भी हमें नॉइज पोल्यूशन से बचना चाहिए जितना हो सके हमारे पास। इससे बचने के लिए हम अपने घरों में पर्दे मोटे मोटे लगाते हैं ताकि जो वाइब्रेशन है वो एब्जॉर्ब हो जाती है, पोरस साउंड। कई बार देखा हूँ किसी हॉल वगैरह में मिट्टी के बर्तन, मिट्टी के घड़े वगैरह उल्टे लटका देते हैं, तो वो भी क्या करते हैं, वाइब्रेशन को एब्जॉर्ब करते हैं और आपको आपको साउंड भी रिफ्लेक्ट करता है, उसको रोकते रोकने के लिए, है ना, वो करते हैं हम लोग। तो ये जो बिकॉज ऑफ नॉइज पॉल्यूशन इट लीड्स टू सीवियर हेल्थ प्रॉब्लम बेटा। डू यू नो प्रेजेंस ऑफ एक्सेसिव नॉइज इन द सराउंडिंग मे कॉज मेनी हेल्थ प्रॉब्लम्स, लैक ऑफ स्लीप, है ना। और खास करके अगर किसी को हाई ब्लड प्रेशर हो और उसके सामने तो ऐसे नॉइज करो, डांट पड़ती है हमें, लैक ऑफ स्लीप को बोलते हैं इनसोमनिया, बोलते हैं इनसोमनिया, बोलते हैं इनसोमनिया। हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है हमें, एंग्जाइटी, दुखी रह सकते हैं, मेनी मोर हेल्थ डिजॉर्डर्स मे बी कॉज बाई नॉइज पॉल्यूशन। A person who is exposed to a loud sound continuously may get temporary or even permanent deafness, permanent impairing of hearing, impaired hearing. Now how can we limit noise pollution? How can we control? इसके लिए क्या करना है, porous surface जितना बढ़ा सकते हैं। और जो हम पेड़ लगाते हैं तो क्या होती हैं, उनकी soil जो होती है वहाँ porous होती है बेटा, पढ़ा होगा आपने chapter number 7 में। Then we plant more and more trees. The soil is porous in that area. It can absorb the vibration. इसीलिए क्या करते हैं हम, सड़क के किनारे देखिएगा, गाड़ी चलती है तो देखो वाइब्रेशन फील होता है आपको कि नहीं फील होता है, गाड़ियां चलती है हाईवे पे तो आसपास वाइब्रेशन फील होती होगी आपको, उसको कम करने के लिए हम पेड़ लगाते हैं। आपको लगता होगा पेड़ क्यों लगाते हैं, पेड़ आपको जितने भी है ना, इट रिमूव्स ऑल टाइप ऑफ पॉल्यूशन। देयर इज ओनली वन सोल्यूशन, दैट इज प्लांटिंग मोर एंड मोर ट्रीज। वृक्ष धरा के भूषण है, करते दूर प्रदूषण है। और हम लोग क्या करते हैं, उल्टा पेड़ को ही काटे जा रहे हैं, खुद को काट रहे हो भैया, पेड़ को नहीं काट रहे हो आप, यू हैव टू कंट्रोल इट। ठीक है, सर यू आर म्यूट, सर यू आर म्यूट, सर योर वॉइस इज नॉट कमिंग, सर योर वॉइस इज नॉट ऑडिबल, सर यू आर म्यूटेड, सर यू आर नॉट ऑडिबल।